यहाँ ये धोखेबाज प्रेग्नेंट लड़की जैसे ही गरीब को भीख देने लगती है तो गरीब लड़की का बलून फोड़ देता है। तभी लड़का बोलता है ये कैसी आवाज थी। फिर लड़की बोलती है मैं इस गरीब को भीख दे रही थी और बलून फुलाकर अपने सामने सलवार ऊपर करके छुपाकर प्रेगनेंसी का नाटक करने लगती है। लेकिन ये आर्मी वाला सारी सच्चाई देखकर बोलता है ये लड़की मेरे फ्रेंड की पत्नी है और अपने पेट में बलून क्यों छुपा रही है, इसका मतलब ये मेरे फ्रेंड को धोखा दे रही है। उसके बाद लड़की आगे आकर बोलती है हे भगवान आज बच गई, न जाने आज क्या हो जाता। तभी ये आर्मी वाला अपने फ्रेंड को रोक कर बोलता है तेरे लिए बैड न्यूज है, और लड़की के सामने से बलून फोड़कर बोलता है मैंने कहा था तेरी पत्नी कोई प्रेग्नेंट नहीं है, इसके पेट में बलून था। लेकिन लास्ट में धोखेबाज बीवी के साथ जो करता है उससे पहले रुक जा बेटा, वीडियो को ऊपर मत कर। जो भी इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करेगा उसका दुख और कष्ट दूर होगा। फिर आर्मी वाला बोलता है मुझे गलत मत समझना, मैं चलता हूँ। तभी लड़का बीवी को डिवोर्स देता है।